और उसकी मेरी बात क्या कहें, जैसे प्यास और पानी का रिश्ता। उसकी मेरी बात क्या कहें, जैसे प्यास और पानी का रिश्ता। दर्द का जब जबर देखता हूँ वो सहलाता है आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। तो हम क्यों न अविनाश जी के पास ही चलें। बिल्कुल बिल्कुल। फागुन के बारे में कहते हैं कि कितना भी बुजुर्ग हो वो अपने आप को देवर समझने लगता है। तो फागुन जैसे ही आता है वो एक माहौल बदल जाता है आपका। और नहीं, वो आपके चेहरे से लग रहा था, इसीलिए हमने आपकी तरफ जी जी, शुक्रिया शुक्रिया। तो बहुत ही अच्छी कविता और कोई बहुत ही खूबसूरत अगर कवित्री अगर उसको सुनाए तो उसके बाद माहौल आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि उस टेम्पो को मेंटेन करना। फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपने कुछ बात कह पाऊं। मतलब ये फागुन का असर आपने बता दिया, आ चुका है। मैंने आपको ये बताया कि देखिए वो असर मेरे पर हो चुका है। बिल्कुल बिल्कुल। तो उसी श्रृंखला में अभी बहुत अच्छी कविता डॉक्टर रत्ना जी ने सुनाई और उसमें फागुन का जिक्र किया, किस तरीके से मोहब्बत से लेकर अलग अलग जो उसके फलक होते हैं उसका जिक्र किया। तो उसी रंग को थोड़ा सा एक अलग लहजा देते हुए मैंने कोशिश की, एक छोटी सी स्वागत। फागुन पर एक नज्म है कि सिर्फ रंग नहीं बरसते आज, सिर्फ रंग नहीं बरसते आज, मरासिम और करीब आकर कमाल हो जाते हैं। अलग अलग बिखरे बदरंग रंग आज सुर्ख लाल हो जाते हैं। सिर्फ रंग नहीं बरसते आज, मरासिम और करीब आकर कमाल हो जाते हैं। अलग अलग बिखरे बदरंग रंग आज सुर्ख लाल हो जाते हैं। गली मोहल्ले के मटमैले कैनवस खुद के बदन पर खुश रंग देखकर निहाल हो जाते हैं। सिर्फ रंग नहीं बरसते आज, मरासिम और करीब आकर कमाल हो जाते हैं। आज सुर्ख लाल हो जाते हैं। जमीन से टूटे सूखे जर्रे उनके पैरों से टकराएं। जमीन से टूटे सूखे जर्रे उनके पैरों से टकराएं, गुलाल हो जाते हैं। गुलाल हो जाते हैं, उनके पैरों से टकराएं, गुलाल हो जाते हैं। अलग अलग बिखरे बदरंग रंग आज सुर्ख लाल हो जाते हैं। सिर्फ रंग नहीं बरसते आज, मरासिम और करीब आकर कमाल हो जाते हैं। एक और छोटी सी नज्म है और वो भी चूंकि फागुन का असर जैसा योगेश जी ने कहा कि हो चुका है, उसी स्थिति का मैं कहूंगा कि फायदा उठाते हुए मैं एक और नज्म पेश करना चाहूंगा। तुम सफेद पैरहन में गुजरी थी उस रोज, तुम सफेद पैरहन में गुजरी थी उस रोज, ठीक बाएं कंधे पर गिरा था पलाश का दहकता फूल। क्या बात है, क्या बात है। तुम सफेद पैरहन में गुजरी थी उस रोज, ठीक बाएं कंधे पर गिरा था पलाश का दहकता फूल। एक गहरा सा दाग अब भी है तुम्हारे दिल के ठीक ऊपर। क्या बात है। एक गहरा सा दाग अब भी है तुम्हारे दिल के ठीक ऊपर। तुम भले किसी और की होली, तुम भले किसी और की होली, लेकिन जब तक है वो दाग मेरी होती रहेगी। जब तक है वो दाग मेरी होती रहेगी होली। चूंकि आज मैं, हालांकि योगेश जी हैं लेकिन संचालन कर रहे हैं, तो मैं माइनॉरिटी में हूँ और मेरे साथ बहुत ही सशक्त 3 कवित्री हैं। तो मैं चाहूंगा कि कुछ महिलाओं के ऊपर बातें की जाए। सृष्टि का अगर सबसे कंप्लीट कोई चीज अगर ईश्वर ने बनाई है तो वो औरत है। बिल्कुल, जो उसके अंदर सब कुछ है, वो बहुत मल्टीटास्किंग भी होती है और प्रेम की साक्षात मूर्ति है। तो मैं उसी नजर से 1-2 कविता आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। एक मेरी कविता है इंतजार। एक महिला किस तरीके से इंतजार करती है, एक महिला चाहे वो अपने प्रेमी का हो या अपने पति का हो। दोपहर अभी अभी उतरी थी, दोपहर अभी अभी उतरी थी, सूरज का ढलता हुआ नारंगी रंग तुम्हारी पुतलियों में घुल रहा था। सूरज का ढलता हुआ नारंगी रंग तुम्हारी पुतलियों में घुल रहा था। सांझ के पक्षी मध्यम कलरव के साथ जब लौट रहे होते थे, सांझ के पक्षी मध्यम कलरव के साथ जब लौट रहे होते थे, यही वो वक्त होता था जब तुम खिड़की पर अपनी पनीली आंख रख देती थी। यही वो वक्त होता था जब तुम खिड़की पर अपनी पनीली आंख रख देती थी। धूप ढलकर अब अधसिकी चांदनी हो जाती, धूप ढलकर अब अधसिकी चांदनी हो जाती, और तुम रेतीले ख्वाबों के टीलों पर, और तुम रेतीले ख्वाबों के टीलों पर अनायास प्रेम का कोई पुष्प बोने लगती, अनायास प्रेम का कोई पुष्प बोने लगती। फिर थक कर आंखों में उम्मीद का सुर्ख दिया जलाकर सो जाती। मैं अब जान गया हूँ कितना मुश्किल होता है इंतजार। मैं अब जान गया हूँ कितना मुश्किल होता है इंतजार जी। तो एक महिलाओं को मैंने देखा कि बहुत मैं कहूंगा कि जब वो इश्क में होती हैं, जब वो मोहब्बत में होती हैं, तो वो सर्वस्व न्यौछावर कर देती हैं जिसके साथ भी वो रिश्ते में होती हैं।
और उसी इश्क की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए बहुत छोटी छोटी 2 नज़में मैं सुनाकर फिर मैं विराम लूंगा। मेरी एक नज्म है कि दरख्तों के उलझी बाहों के आखिरी छोर पर, दरख्तों के उलझी बाहों के आखिरी छोर पर जो सुर्ख सा फूल है, दरख्तों की उलझी बाहों के आखिरी छोर पर जो सुर्ख सा फूल है, सब्ज पत्तियों से इश्क में मशगूल है। दरख्तों के उलझी बाहों के आखिरी छोर पर जो सुर्ख सा फूल है, सब्ज पत्तियों से इश्क में मशगूल है। कभी तुम भी मुझे लगती हो वैसी ही, कभी तुम भी मुझे लगती हो वैसी ही, सबसे अलग सबसे सुरखरू। कभी तुम भी मुझे लगती हो वैसे ही, सबसे अलग सबसे सुरखरू। बस तुम इश्क नहीं करती, बस तुम इश्क नहीं करती, सबके साथ रहकर भी सबसे अलग रहती हो। कभी तुम भी मुझे लगती हो वैसे ही, सबसे अलग सबसे सुरखरू। बस तुम इश्क नहीं करती, सबके साथ रहकर भी सबसे अलग रहती हो। साफ सफाक रेत के जर्रे की तरह, और मेरा मिजाज गांव की उड़ती हुई धूल है। दरख्तों की उलझी बाहों के आखिरी छोर पर जो सुर्ख सा फूल है, सब्ज पत्तियों से इश्क में मशगूल है। बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरी ये नज्म है कि सिर्फ सूरज नहीं डूबते, सिर्फ सूरज नहीं डूबते, मैं भी डूब जाता हूँ। सिर्फ सूरज नहीं डूबते मैं भी डूब जाता हूँ, सिर्फ सूरज नहीं डूबते मैं भी डूब जाता हूँ हर शाम जब सूरज के पैर काटे जाते हैं। सिर्फ सूरज नहीं डूबते मैं भी डूब जाता हूँ हर शाम जब सूरज के पैर काटे जाते हैं, और वो औंधे मुंह गिर पड़ता है रात के घुटनों में, और वो औंधे मुंह गिर पड़ता है रात के घुटनों में। ठीक उन्हीं पलों में मैं भी धंसता चला जाता हूँ तुम्हारी यादों की सकरी कोहरे वाली गली में। ठीक उन्हीं पलों में मैं भी धंसता चला जाता हूँ तुम्हारी यादों की सकरी कोहरे वाली गली में। अब यहाँ टटोलता हूँ तुमको छूकर गुजरा हर लम्हा, अब यहाँ टटोलता हूँ तुमको छूकर गुजरा हर लम्हा। सेकता हूँ धूप तुम्हारी मुस्कुराहट की, सेकता हूँ धूप तुम्हारे मुस्कुराहट की। टूटे नुकीले पलों से खुद को बचाता चलता रहता हूँ, टूटे नुकीले पलों से खुद को बचाता चलता रहता हूँ, जब तक तुम भी कोहरे का पर्दा काट कर नहीं थाम लेती हाथ मेरा। क्या बात, क्या बात। एक मेरी और कविता है, और स्त्रियों के ऊपर ही कविता है। स्त्रियों के ख्वाब। कल जब तुम सो गई, मैंने चुपके से तुम्हारी पलकों से ताजा सपना उतार लिया। कल जब तुम सो गई, मैंने चुपके से तुम्हारी पलकों से ताजा सपना उतार लिया। रात के तीसरे पहर में तुम्हारी भरी भरी आंखों में कितनी रिक्तता थी। रात के तीसरे पहर में तुम्हारी भरी भरी आंखों में कितनी रिक्तता थी। तमाम ख्वाहिशों के अधूरेपन से ख्वाब में एक स्थायी स्याह धब्बा उभर आया था। तमाम ख्वाहिशों के अधूरेपन से ख्वाब में एक स्थायी स्याह धब्बा उभर आया था। मैंने पहली बार देखा बालकनी में देर तक बैठकर कॉफी पीना, चांदनी रात में देर तक जगकर बातें करना जैसी छोटी बातें तुम्हारी लिस्ट में अव्वल थी। सच, स्त्रियों के ख्वाब अक्सर कितने छोटे लेकिन जरूरी होते हैं। अगर आप इजाजत दें तो मैं गजल कहूँगा। मेरी गजल है कि वह समझता है मेरी नजरों का तर्जुमा, वह समझता है मेरी नजरों का तर्जुमा, यूं मैंने जुबान से कभी कुछ कहा ही नहीं। क्या बात है। वह समझता है मेरी नजरों का तर्जुमा, यूं मैंने जुबान से कभी कुछ कहा ही नहीं। और ये इसको मैं हौसले गजल कहता हूँ, शेर कहता हूँ, तो आप इस पर जरूर गौर करें। वह समझता है मेरी नजरों का तर्जुमा, यूं मैंने जुबान से कभी कुछ कहा ही नहीं। और चिरागों की दुश्मनी किसी और से भी है, चिरागों की दुश्मनी किसी और से भी है। इस बार तो कहीं कोई हवा ही नहीं। चिरागों की दुश्मनी तो किसी और से भी है, इस बार तो कहीं कोई हवा ही नहीं। और ये एक और शेर मुझे बहुत पसंद है कि उसे दिल से निकालना मुश्किल क्यों है, उसे दिल से निकालना मुश्किल क्यों है, जो कभी दिल में ठीक से रहा ही नहीं। उससे दिल से निकालना मुश्किल क्यों है, जो कभी दिल में ठीक से रहा ही नहीं। और एक दर्द दिन ब दिन गहराता चला गया, एक दर्द दिन ब दिन गहराता चला गया। ये इश्क लाइलाज है, कोई दवा ही नहीं। वाह, क्या बात। और एक और गजल अगर आप इजाजत दें तो मैं कहना चाहूंगा। मेरे चिराग खुली छतों पे मत रखो,
मेरे चिराग मेरे चिराग छतों पे मत रखो, खुली छतों पे मत रखो, मेरे चिराग खुली छतों पे मत रखो, ये दिए आंधियों में भड़कते बहुत हैं, ये दिए आंधियों में भड़कते बहुत हैं, और तुम्हारे किसी लम्स ने छू लिया था दामन, लम्स स्पर्श को कहते हैं, तुम्हारे किसी लम्स ने छू लिया था दामन, आज भी ये पैरहन महकते बहुत हैं, क्या बात है। तुम्हारे किसी लम्स ने छू लिया था दामन, आज भी ये पैरहन महकते बहुत हैं, और मिल जाती है जब कहीं तुम्हारी तस्वीर, मिल जाती है जब कहीं तुम्हारी तस्वीर, जुबां सिल भी दूं तो लब लरसते बहुत हैं, जुबां सिल भी दूं तो लब लरसते बहुत हैं, मिल जाती है जब भी कहीं तुम्हारी तस्वीर, जुबां सिल भी दूं तो लब लरसते बहुत हैं, और तुमने उछाला है हवा में चिराग की जो लौ, तुमने उछाला है हवा में चिराग की जो लौ, तब से चांद सूरज अपना सर पटकते बहुत हैं, तब से चांद सूरज अपना सर पटकते बहुत हैं। और आखिरी शेर है कि सावन में सुनाई थी बादल को अपनी कहानी, सावन में सुनाई थी बादल को अपनी कहानी, यूं ही नहीं इस मौसम में वो बरसते बहुत। शुक्रिया। और बहुत खूब। अगर आप इजारा दें तो एक छोटी सी कविता, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत छोटी छोटी गजल है, और एक गजल है कि उसका उन्वान है ये सुबह शाम महकती क्यों है। कभी दरिया में नहाकर, कभी फूलों को सजाकर, कभी दरिया में नहाकर, कभी फूलों को सजाकर, आखिर ये सुबह शाम इतनी महकती क्यों है। कभी दरिया में नहाकर, कभी फूलों को सजाकर, आखिर ये सुबह शाम इतनी महकती क्यों है। और सिर्फ तेरा नाम है हलक में अटका, सिर्फ तेरा नाम है हलक में अटका, जिंदगी किसी एक शख्स पे ठहरती क्यों है, जिंदगी किसी एक शख्स पे ठहरती क्यों है। और टूटते तारों की ख्वाहिश पूरी जिंदगी की कस्में, टूटते तारों की ख्वाहिश पूरी जिंदगी की कस्में, जब छीनना ही था तो जिंदगी संवरती क्यों है, जब छीनना ही था तो जिंदगी संवरती क्यों है। और रह रह के टीस रग रग में उसका नाम, रह रह के टीस रग रग में उसका नाम, ये कोई बुरी शय है तो छूटती क्यों है। और आखिरी शेर है कि है इतना ही कद्दावर अगर ये बूढ़ा दरख्त, है इतना ही कद्दावर अगर ये बूढ़ा दरख्त, हर शाम इसकी शाख लचकती हर शाम। और ये आखिरी गजल है जो आपने इतना माहौल बना दिया तो मैं मजबूर हो गया कि एक दो बात अपनी बिल्कुल जरूर। और इसका उन्वान है कि तुम भी चाहती थी, तुम भी चाहती थी, अकेला मैं ही नहीं था। हाँ मैं भी, जब हम इश्क में होते हैं तो हम दोनों शामिल होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो तुम भी चाहती थी, सिर्फ एक बहाने की दरकार हम दोनों को थी, सिर्फ एक बहाने की दरकार हम दोनों को थी, खिलखिला के हंसना तुम भी चाहती थी, मैं भी खिलखिला के हंसना तुम भी चाहती थी, मैं भी। और गलत फहमी मरासिम की बुनियाद तोड़ देती है, गलत फहमी मरासिम की बुनियाद तोड़ देती है, रिश्ता निभाना तुम भी चाहती थी, मैं भी, रिश्ता निभाना तुम भी चाहती थी, मैं भी। और ये आईना झूठ बोलने का हुनर सीख गया, ये आईना झूठ बोलने का हुनर सीख गया, वरना सच बोलना तुम भी चाहती थी, मैं भी, वरना सच बोलना तुम भी चाहती थी, मैं भी। और आंखों के नम होने का भी सलीका होता है, आंखों के नम होने का भी सलीका होता है, नजर बचा के रोना तुम भी चाहती थी, मैं भी। और आखिरी शेर है कि सरे राह जब मिले तो हम अजनबी से दिखे, सरे राह जब मिले तो हम अजनबी से दिखे, कितना कुछ कहना तुम भी चाहती थी, मैं भी कुछ कहना चाहती, कितना कुछ कहना तुम भी चाहती थी और मैं भी। और यकीनन हमें देखने को मिला कि फागुन का असर बहुत